हेलो मिस्टर राजन। राजन जी, मैंने आज आपके लिए बड़े प्यार से एक शायरी स्टेटस बनाकर लाया हूँ। मैं उम्मीद करता हूँ राजन जी, ये शायरी आपको बहुत ही अच्छा लगेगा। आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। कि माना कि किस्मत पर मेरा कोई जोर नहीं, पर यह सच है कि मोहब्बत मेरी कमजोर नहीं। माना कि किस्मत पर मेरा कोई जोर नहीं, पर यह सच है कि मेरी मोहब्बत कमजोर नहीं। उसके दिल में उसके यादों में कोई और है, कि उसके दिल में उसके यादों में कोई और है, लेकिन मेरी हर सांस में उसके सिवा कोई और नहीं। कि मेरी हर सांस में उसके सिवा कोई और नहीं।